ललसरे पट्ठे का शौक करें भाई, नर पट्ठा है ललसरा ललदूमा भाई। ये देखो अभी तो क्रेज पे है, बहुत तगड़ा बच्चा है माशाल्लाह से। इसके माँ बाप भी बिल्कुल गहरी गर्दन के ललसरे हैं, मेरे दिए हुए जोड़े का ही बच्चा है भाई। मैं नहीं दिया था भाई को ललसरे का जोड़ भाई। पट्ठा ये अभी जवान हो रहा है भाई, 8वीं कली का है, देख लो बहुत अच्छी क्वालिटी में भाई। जिस किसी भाई को चाहिए हो कर सकता है कॉन्टैक्ट। सिर्फ ललसरा और ललदूमा रह जाएगा, बाकी सारा सफ़ेद हो जाएगा। जैसे झाड़ मार रहा है ना, बचपन में तो बिल्कुल वैसा था लालपन में, बिल्कुल लाल सर और लाल पूछ का रह जाएगा। बहुत तगड़ा पट्ठा है भाई, ये देख लो। जिस किसी मेरे भाई को चाहिए हो कर ले हमारे नंबर पे कांटेक्ट 99 30 11 50 9999 301150। ठीक है भाई, ट्रांसपोर्टेशन जाएगी ऑल ओवर।